बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, आज तो हमारे लेके आए हैं ट्रैक्टर जो कि 2006 मॉडल है। लोकेशन सरगोधे खलता हुआ। ये मेरे दोस्त ने मैंने फ़ोटो भेजियां ते तुस ट्रैक्टर चेक कर सकते हो। बैक साइड दी बिल्कुल करनी इस्तेमाल विच खलता हुआ, बहुत ही ज़बरदस्त कंडीशन विच है ते अर्जेंट फॉर सेल है। उसां कोई थोड़े जे पैसे की ज़रूरत है ते ट्रैक्टर बिल्कुल सोलाने खड़ा है। तुसी खुद देख सकते हो, रिम देख सकते हो, टायर देख सकते हो, ट्रैक्टर ने शो देख सकते हो। बहुत ही ज़बरदस्त कंडीशन में खलता हुआ। ये 2006 मॉडल है तो बहुत ही कम प्राइस विच खलता हुआ। ये टोटल तुसां मिल सकना 6 लाख विच। 6,25,000 डिमांड है, लेकिन तुसां 6 लाख से मिल लगना। ते नंबर इसना डिस्क्रिप्शन में दे दिता गया। जिस भाइयां भी इस विच इंटरस्ट होवे तो रब्ता करके पुछ सकना जी। बड़ा ज़बरदस्त किस्म का ट्रैक्टर है 2006 मॉडल, जिसकी तस्वीर तुम देख सकते हो। बिल्कुल पीटी साफ है। टायर चेक कर लो, रिम चेक कर लो। बड़ा ज़बरदस्त ट्रैक्टर खलता हुआ जी सरगोधे। मज़ीद किसी गड्डी नहीं, ट्रैक्टर नहीं, इन्फॉर्मेशन चाहिए होनी तो साडा चैनल सब्सक्राइब कर लो। ये फोटो तुसी देख सकते हो जी। ट्रैक्टर बहुत ही ज़बरदस्त कंडीशन में खलता हुआ। ट्रैक्टर ने शो वेख लो। इंजन स्टैंडर्ड च उस टायर पीछे नए